सोचो अगर आपको हिचकी लगती है और वो 2 या 3 मिनट नहीं बल्कि 68 इयर्स तक चले। साउंड्स इम्पॉसिबल बट इट्स ट्रू। ये कहानी है चार्ल्स ऑस्बॉर्न की। 1922 में उसको एक दिन जोर से हंसी आई और हंसी के साथ आ गई हिचकी जो बस कभी गई ही नहीं। डॉक्टर्स भी शॉक, टेस्ट रिपोर्ट क्लीन, पर चार्ल्स की हिचकी चली 24/7। ब्रेकफास्ट, शादी, नींद, सब कुछ हिचकी के साथ और टोटल 430 मिलियन हिकअप्स इन हिज लाइफ टाइम। पर इंटरेस्टिंग बात, 68 इयर्स बाद वो हिचकी सडनली गायब हो गई। ना दवाई ना ट्रीटमेंट, बस गायब हो गई। ये दुनिया सच में अजीब है और ऐसे ही क्रेजी फैक्ट्स के लिए गर्मा गर्म फैक्ट्स को सब्सक्राइब करो, वरना अगली हिचकी तुम्हारी भी हो सकती है।